नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं स्ट्रीट ब्लॉग्स। पहाड़ी से थोड़ा हम आगे आए तो हम आप आए आगे अशेश्वर महादेव और टेर कदम। तो अब हम जा रहे हैं आगे अशेश्वर महादेव के दर्शन करने और टेर कदम। तो आप देखिए, मैं आपको दर्शन कराता हूँ, आइए मेरे साथ बंधुओं। देखिए, हम अंदर एंटर कर चुके हैं टेर कदम। यहाँ पे आपको दो रास्ते दिखेंगे, टेर कदम की तरफ और अशेश्वर महादेव की तरफ। तो अभी हम देख रहे हैं, अभी हम सीधा ही जा रहे हैं। अभी दो कट आएंगे हमारे पास, एक टेर कदम की तरफ जाने के लिए और एक अशेश्वर महादेव की तरफ जाने के लिए। तो मैं आपको दर्शन कराता हूँ, आप मेरे साथ बने रहिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे, देखिए और भी यहाँ पे लोग नहीं आ पाते यहाँ पे, क्योंकि किसी को लोगों को पता है, किसी को नहीं पता इस जगह के बारे में। देखिए दोस्तों, हम इसी रास्ते से आए थे और हम देख रहे हैं कि ये रास्ता काफ़ी नैरो है। आप देख सकते हो, क्योंकि ये रास्ता काफ़ी ज़्यादा नैरो है, तो आप एक ही टाइम पर एक ही गाड़ी आ सकती है यहाँ से, और बाकी अगर दूसरी कोई गाड़ी आएगी तो उसके लिए उसको वेट करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं, मैंने आपको बताया था कि यहाँ दो रास्ते कट रहे हैं, एक टेर कदम की तरफ जा रहा है और एक आपका अशेश्वर महादेव की तरफ जा रहा है। तो मैं आपको आगे लेके चलता हूँ। आप देख सकते हैं, अगर हम लेफ़्ट की तरफ जाएंगे, अगर हम यहाँ से सीधा जाएंगे तो सीधा जो है वो हम पहुँचेंगे टेर कदम, और अगर हम यहाँ से राइट जाएंगे तो हम यहाँ से पहुँचेंगे अशेश्वर महादेव। तो अभी हम जाएंगे टेर कदम। टेर कदम के आपको दर्शन कराऊंगा मैं, ठाकुर जी के यहाँ पे आपको दर्शन कराऊंगा, क्योंकि आप यहाँ पे आप थोड़ी सी आपको कथा मैं आपको बता देता हूँ कि जो टेर कदम है, यहाँ टेर कदम ठाकुर जी यहाँ पे आते थे गौ चारण करके गर्मी के वक्त। तो यहाँ पे जब गर्मी के जब यहाँ पे गौ चारण करने ठाकुर जी यहाँ आते थे अपने सखाओं के साथ, तो यहाँ पे ही ठाकुर जी जब गौ चारण करते हुए आते थे, तो यहाँ पे जब माँ यशोदा माँ कहती थी कि कन्हैया कहाँ गया, बहुत देर हो गई आया नहीं, तो ठाकुर जी यहीं से बैठकर टेर टेर यानी आवाज़ लगाते थे कि माँ मैं मैया मैं यहाँ पर हूँ, मैं यहाँ पर हूँ। तो यहाँ करके वो ठाकुर जी जो है वो अपनी प्रेजेंस फील कराते थे कि मैं यहीं हूँ, मैं कहीं गया नहीं हूँ। आप देख सकते हैं, ये टेर कदम का रास्ता यहाँ से सीधा है और अशेश्वर महादेव का रास्ता यहाँ से राइट तरफ है। आप देख सकते हैं, ये अशेश्वर महादेव है और ये टेर कदम है का रास्ता है। आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे बहुत बड़ा टेर कदम पे बहुत बड़ा मेला लगता है, जिसमें से जब यहाँ कृष्ण बलराम जी का शिव विग्रह यहाँ बाहर लाया जाता है और यहाँ पे बैठक यहाँ बना रखी है ठाकुर जी की, कृष्ण बलराम जी की यहाँ बैठक बना रखी है, आप देख सकते हैं। और वो बैठक बना के यहाँ पे ठाकुर जी और कृष्ण बलराम जी को बाहर बिठा के मेला लगाया जाता है। देखिए, आप देख सकते हैं, ये सामने बैठक है श्री कृष्ण बलराम जी की। दोस्तों, आप देख सकते हो कितनी शांत जगह है, कितनी सुंदर पावन जगह है। मेरे को तो खुद यहाँ पे आके ठाकुर जी की प्रेजेंस फील हो रही है। आप देख सकते हो कितना सुंदर नज़ारा है। और ठाकुर जी ने, गर्मी यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो रखी है, बट ठाकुर जी अपनी छत्र छाया करते रहते हैं भक्तों पर। तो कभी छाँव आती है तो कभी धूप आती है। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर दृश्य है। आइए मैं आपको अब आगे टेर कदम और अशेश्वर महादेव के दर्शन कराता हूँ, आप मेरे साथ बने रहिए। हम टेर कदम पहुँच चुके हैं, मैं आपको टेर कदम के बाहर के पहले दर्शन करा देता हूँ। आप देखो, पहले मंदिर की टाइमिंग देखिए। अगर आप विंटर्स में आ रहे हैं तो सुबह का जो टाइमिंग है खुलने का मंदिर, वो सुबह 6 बजे से शाम के 5:30 बजे तक है। और अगर आप समर्स में आ रहे हैं तो उसकी टाइमिंग सुबह 6 से 6:30 तक है, टेर कदम की टाइमिंग्स। आप देख सकते हैं, ये टाइमिंग ध्यान में रख के आएंगे तो आपको दर्शन आराम से होंगे, खुले दर्शन होंगे। देखिए, आगे आपको मैं लेके चलता हूँ। दोस्तों, आप देखिए कितना सुंदर ये मंदिर बनाया गया है टेर कदम का। आप बाहर से देखिए, इसकी फुटेज देखिए आप, कितना सुंदर यहाँ पे महामंत्र लिखा गया है डोर पर। और आप देख सकते हैं कितना सुंदर दृश्य है ठाकुर जी का।
ये पूरी जगह आपकी ठाकुर जी की है। तो वो तुलसी हर भी नहीं एक ना मानी, आप देख सकते हो ठाकुर जी की हर एक जगह आपको तुलसी के दर्शन हो जाएंगे। आप देख सकते हैं, ये भी देखिए तुलसी माता के दर्शन करिए। मेन गेट से पहले ही तुलसी माता के फ़ोटो है, वीडियो है, आप देख सकते हैं। अब बहुत सुंदर दर्शन दिखा रहा है। ये टेर कदम का मंदिर है। हम टेर कदम के अंदर प्रवेश कर चुके हैं। मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे टेर कदम में देखिए कितने सुंदर सुंदर वृक्ष है, कितने पुराने ये वृक्ष है, आप देख सकते हो। एक्चुअली हम भी काफ़ी टाइम बाद यहाँ पे आए हैं, तो यहाँ की टाइमिंग चेंज हो गई है, तो हम अभी आए हैं। तो मंदिर जो है बंद है, बट मैं आपको बाहर से दर्शन करा देता हूँ मंदिर के। ये टेर कदम का मंदिर है, आप देख सकते हो वहाँ से दर्शन करते हुए। यहाँ पे मुझे भैया मिले हैं जो आपको यहाँ के बारे में महात्म्य आप बताएंगे यहाँ का टेर कदम का। आइए उनसे सुनते हैं। जय राधे। ये लीला जो है टेर कदम की, ये द्वापर में जो है हुई थी और आज भी नित्य लीला ये होती है। ये श्री कृष्ण और बलराम की जो है ये गौचारण स्थली है। ये श्री कृष्ण और बलराम की भोजन स्थली भी है। तो यहाँ पे श्री कृष्ण और बलराम अपने सखाओं के संग जो है भोजन भी किए हैं और यहाँ पर गौचारण भी किए हैं। इस स्थान का नाम है टेर कदम्ब। तो कदम्ब तो आप जानते हैं, कदम्ब तो वृक्ष का नाम है। जो सामने वृक्ष देख रहे हैं, ये जो है ये वृक्ष की जो बड़ी बड़ी शाखाएं आप देख रहे हैं, ये कदम्ब वृक्ष है। इसकी जो वात्सल्य भाव से कथा है, माँ यशोदा ने जो है जब कन्हैया जो है थोड़े बड़े हुए 5 वर्ष के, तो बोले मैया मैं गाय चराने जाऊंगा। मैया ने बोला कि अभी तो बालक है, गाय चराने नहीं जा सको। कि नहीं मैया मैं जाऊंगा, सब सखा मंडल के संग मैं भी गौचरण करने जाऊंगा। तो गौचारण करने के लिए मैया से अनुमति ली। मैया ने बोला तो गौचरण करने जाएगा तो कदम्ब जो वृक्ष है वहीं पर कहीं चराइयो, वहीं गाय चराइयो और वहीं चराकर टेर करता रहियो। टेर मतलब आवाज़ करता रहियो, ताकि मुझे जो है तेरा कोई डर ना लगे, भय ना लगे कि लाला कहीं चला गया और मेरे संग ही मेरे सामने ही तू खेल रहा है। जैसे माँ कहती है बालकों को, छोटे बालकों को, कि हमारे सामने ही जो है तू आवाज़ कर रहा है, खेल रहा है। तो मैया भयभीत नहीं होती। मैया को पता है, माताओं को पता है कि हमारे सामने ही खेल रहा है। इसी तरह गोविंद भी, कृष्ण भी यहाँ पर टेर करते थे, तो माता को कोई भय नहीं होता था। माता को लगता था कि कन्हैया यहीं पर ही खेल रहा है। तो ये टेर कदम की जो लीला है, यहाँ पे कृष्ण बलराम यहाँ आया करते हैं और यहाँ पर आकर जो है ये खूब सारी गायें यहाँ आती हैं और यहाँ आकर अपने अपने घरों से जो है वो भोजन की पोटलियाँ लेकर वह आ जाते हैं। भोजन की पोटलियाँ लेकर आ जाते हैं और भोजन की पोटलियाँ लेकर अपने अपने सखा मंडलों के धन सुखा, मन सुखा, श्रीदाम, मधुमंगल, ये सब आते अपने घरों से पोटली। तो पेड़ के तनों में, शाखाओं में वो पोटली को लटका देते और यहाँ पर गोविंद पूछते तेरी मैया ने क्या भिजवाया, तेरी मैया ने क्या भिजवाया। और गोविंद बीच में बैठकर सब सखाओं के मध्य वह भोजन करते हैं। तो हर सखा को ये लगता कि जो गोविंद है ये हमारी तरफ मुंह करके बैठा है, हमारी तरफ मुख करके बैठा है। इस तरह गोविंद बीच में बैठते थे और सब सखा मंडल उनके आसपास बैठकर गोविंद के मुख चंद्र का दर्शन कर आनंद लेते थे। तो ये कृष्ण बलराम की भोजन स्थली भी है और ये गौचारण स्थली भी है। ये श्री कृष्ण बलराम की, ये वृक्ष के ऊपर ही सब अपने अपने जो है भोजन को बांध दिया करते थे और फिर कृष्ण को भोग लगाकर खाते थे। यहाँ पर श्री रूप गोस्वामी पाद, श्री चैतन्य महाप्रभु के जो है चैतन्य महाप्रभु के सबसे अभिन्न परिकर
चैतन्य महाप्रभु जो नवद्वीप में प्रकट हुए, जिन्होंने जो साक्षात श्री कृष्ण और श्रीमती राधा रानी का अवतार है, उन चैतन्य महाप्रभु के आश्रित श्री रूप गोस्वामी पाद यहीं बैठकर भजन करते थे उस पेड़ के नीचे ही। तो एक दिन उनके भाई, बड़े भाई सनातन गोस्वामी, उन्होंने आना था, उन्होंने निमंत्रण दिया कि वो आएंगे। तो रूप गोस्वामी पाद बड़े जो है प्रसन्न हुए, लेकिन खाने में क्या खिलाया जाए, क्योंकि वो तो रूखी सूखी रोटी जो मिल जाती थी मधुकरी माँ के, वही खाते थे। तो कैसे करें, क्या खिलाएं? तब उन्होंने बड़ा दुख हुआ। उन्होंने कहा, अगर मेरा भाई आ रहा है सनातन गोस्वामी, अगर खीर हो जाती तो बड़ा अच्छा होता, पर खीर कहाँ से आए? तो रूप गोस्वामी पास साक्षात श्रीमती राधा रानी की रूप मंजरी है। तो उन्होंने कहा, नहीं, ये तो मेरे सबसे प्रिय भक्त रूप गोस्वामी के मन की इच्छा है, राधा रानी सोची, मैं इसको पूरी करूँगी। तो एक छोटी सी बालिका का रूप बनाकर खीर बनाकर लाकर जो है बाबा को दी कि रूप गोस्वामी को, फिर बाबा ये खीर मेरी माई ने भिजवाई है, आइए आप ये खीर लो और इसको आपके लिए भिजवाया। तो बड़े प्रसन्न हुए रूप गोस्वामी पाद। जब सनातन गोस्वामी पाद आए, पहले तो रूप गोस्वामी पाद ने जब वो छोटी सी बालिका का रूप माधुर्य देखा, आश्चर्यचकित, इतना रूप माधुर्य कि रूप गोस्वामी पाद के पुलकायमान हो गए, अंग अंग उनका कांपने लगा, आंखों से अश्रु गिरने लगे, 8 सात्विक प्रेम के विकार उत्पन्न हो गए। तो जैसे तैसे अपने को रोका। शाम को जब सनातन गोस्वामी पाद भाई आए, जब खीर परोसी, जब सनातन गोस्वामी पाद ने थोड़ी खीर खाई, खाते ही उनको ऐसे विकार आने लगे प्रेम के कि एक साथ 8 विकार आना जो है, ये सुदीप्त भाव का लक्षण है। ये सहज नहीं होते, ये बड़े कठिन होता है। लेकिन सनातन गोस्वामी पाद को 8 एक साथ भाव आए। वो पूछने लगे, रूप ये खीर कौन दे गई? बोले, एक लाली आई थी बरसाने की, दे गई। बोले, चलो अभी ढूंढते हैं वो लाली कहाँ है। तो पूरा बरसाना खोजा, वो कहाँ है। और सभी की लालियाँ जो है उस समय जो है वह अपने अपने पति के घर पे गई हुई थी। तो कौन सी लाली ये दे गई समझ नहीं पाए। तभी उस समय जो है सनातन गोस्वामी रूप गोस्वामी को बोले, रूप ये कोई लाली ना है, ये कोई ब्रज की कोई लाली ना, साधारण लाली ना, ये तो कीर्ति की लाली, वृषभानु नंदिनी श्रीमती राधा रानी की जय, खीर देकर हमें दिया है। और हम पर खीर की बहाने हम पर अपनी अनुकंपा करके, कृपा कर श्रीमती राधा रानी ने हमको जो है वह जो है कृपा करके हमको तृप्त कर दिया, कृपा करके हम पर जो है माला माल कर दिया। तो ये लीला 13 कदम के हुई थी। और यहाँ बहुत सी गायें कृष्ण भगवान चराने आते हैं। और कुछ यहाँ पर गौ चारण स्थली बनी है, कुछ गौओं के नाम भी आप वहाँ जाके देख सकते हैं। जय राधे, जय श्री राधे। आप देख सकते हैं यहाँ पे जितना सुंदर यहाँ पे दृश्य है, और कितने सारे यहाँ पे पेड़ है और इतने सारे वृक्ष है, जो कि अभी भैया जी के मुँह से हमने सुना। उन्होंने कहा है कि यहीं पर ही आके ठाकुर जी यहाँ आके गोचारण करते थे और इसी वृक्ष के नीचे बैठकर टेर आवाज़ किया करते थे माँ को बताने के लिए कि माँ मैं यहीं हूँ, वहीं आसपास ही हूँ, मैं दूर नहीं हूँ। वो अपनी प्रेजेंस फील कराते थे यशोदा मैया को। आप देख सकते हैं ये मंदिर की बैठक है, यहाँ कृष्ण बलराम जी शाम के समय आके विराजते हैं। आइए मैं आपको 13 कदम की परिक्रमा कराता हूँ और आपको लीला के बारे में बताता हूँ। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे कितने जंगल है, कितने यहाँ पे भीड़ जंगल है। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा यहाँ पे जंगल है। और यहाँ पे आके ठाकुर जी विहार करते थे और गाय चरण की लिया करते थे और बंसी बजाते थे। आप देख सकते हैं कितना सुंदर ये दृश्य है और इतनी शांति है यहाँ पे कि यहाँ पर आपका मन आके यहाँ पे अपना स्थिर हो जाएगा, आपका जाने का ही मन नहीं करेगा। बहुत ही यहाँ पे अच्छी शांति हो रही है। यहाँ पे बैठक स्थान भी है, यहाँ पे भक्त लोग यहाँ पे आते हैं
यहाँ चैंटिंग करते हैं, माला जपते हैं और यहाँ के बैठ के वो यहाँ पे आराम भी कर सकते हैं। आइए मैं अब आपको आगे लेके चलता हूँ। देखिए कितनी पक्षियों की यहाँ पे आवाज़ें आ रही है और कितने यहाँ पे, मतलब आप कह सकते हैं कि आप जैसे आप कह सकते हैं कि हम जहाँ के, हमें ऐसा प्रेजेंस फील हो रहा है ठाकुर जी का कि हम 5,500 वर्ष पीछे चले जाए कि ये ठाकुर जी यहाँ पे आज भी नित्यपति आते हैं और यहाँ पे अपनी लीला करते हैं और यहाँ पे भक्तों को दर्शन भी देते हैं जो उनके पात्र होते हैं, दर्शन करने लायक जो होते हैं उनको ये दर्शन भी ठाकुर जी आज नित्यपति देते हैं। आप देख सकते हैं कितने भीड़ जंगल है, फिर बीच में ही ये ठाकुर जी ने यहाँ पे आते थे और यहाँ पे गौचारण के साथ साथ यहाँ पे बंसी बजाते थे। तो इस स्थान का नाम टेर कदम पड़ा। आइए मैं थोड़ा और आगे आपको लेके चलता हूँ। ये सारी परिक्रमा ही कर रहे हैं हम, टेर कदम की परिक्रमा कर रहे हैं हम भैया जी के साथ। ये भैया जी हमें करा रहे हैं टेर कदम की परिक्रमा। देखिए ये वृक्ष जो है ना, ये बहुत पुरातन वृक्ष है, बड़े पुराने, आज से जो है वो 5,500 साल पुराने वृक्ष हैं। अगर आप वृक्षों को देखो, इन झाड़ियों को देखो, वो वृक्ष देखिए कितना पुराना है। अगर आज भी वन विभाग वाले आकर इसका रिसर्च करें तो पता लगेगा ये वृक्ष कितना पुराना वृक्ष है। ये तो 5,500 साल पुराने वृक्ष हैं। आप ये देखिए, वो देखिए वृक्ष का तना देखो, वो देखिए तना टूटा हुआ है, कितना पुराना वृक्ष है। इसी से आप अनुमान लगा सकते हो, आप गेस कर सकते हो कि वो वृक्ष जो है कितना पुराना कृष्ण बलराम की गौचरण स्थली है। ये देख सकते हैं कितना पुराना ये वृक्ष है और इसका हम दर्शन, वो वृक्ष कितना पुराना था, वो देखिए आप कितना पुराना तना है कि ये कृष्ण बलराम जी के टाइम का ये है जो आज भी विद्यमान है, जो हम देख रहे हैं इस समय, आप देख सकते हैं। और इस समय जो है आप देख सकते हो, अब आपको गऊ की लीला जो है, गऊ की यहाँ पे ठाकुर जी की जो गऊएँ यहाँ पे आती थी गौचारण के लिए, ठाकुर कृष्ण बलराम जी और सखाओं के साथ यहाँ पे आते थे। तो मैं आपको गऊएँ दिखाऊंगा और उनके गऊओं के नाम भी ठाकुर जी ने रखे हुए थे। मैं आपको उसके अब दर्शन कराने ले जा रहा हूँ, आप देखिएगा। ये देखिए ये स्थान ठाकुर जी की गैयों का स्थान है जिसमें ठाकुर जी अपनी गैयों को बुलाते थे और गैयाँ एक एक करके आती थी ठाकुर जी के पास। टेर करके ठाकुर जी को हम बुलाया जाता था, ठाकुर जी टेर करके बुलाते थे गौओं को और वो यहाँ आके सारी इकट्ठी हो जाती थी। जैसे पहले जो गाय है उस गाय का नाम है गुलाबी, आप देख सकते हो। ये गाँव, ये जो गाय है इसका नाम है लाली, आप लाली आप देख सकते हो। ये देखिए ये दूसरी तीसरी गाय है दोहरी, आप देख सकते हो। ये कारी, ये वो पीली। तो ये अनेक गौएँ ठाकुर जी की है जो टेर करके उतरने पर ठाकुर जी के पास कहने पर आती थी और ये ठाकुर जी का स्थान होता था। यहाँ ठाकुर जी बैठ के विश्राम करते थे और यहाँ पे बैठ के ही वो गौचारण करते थे। गोपाष्टमी के दिन यहाँ पर बहुत बड़ा मेला लगता है। गोपाष्टमी के दिन यहाँ पर जो है कृष्ण बलराम के स्वरूप बनते हैं, गांव से, नंद गांव से स्वरूप बनते हैं कृष्ण बलराम के। और यहाँ पर गोपाष्टमी के दिन, जो कार्तिक में गोपाष्टमी आती है, उस दिन यहाँ पर कृष्ण बलराम के स्वरूप बनते हैं। बड़ा सुंदर यहाँ मेला लगता है, बड़ी सुंदर लीला होती है। कृष्ण बलराम की आपस में सखाओं के संग जो है बड़ी सुंदर जो है रस वार्ता होती है, खींचातानी है। तो गोपाष्टमी के दिन आप ज़रूर टेर कदम पर आइए और इस दिव्य अवसर का लाभ लेकर श्री कृष्ण बलराम की कृपा को प्राप्त कीजिए गोपाष्टमी के दिन। आप देख सकते हैं यहाँ पे गोपाष्टमी के टाइम यहाँ पे लोग आते हैं, भक्तजन काफ़ी दूर दराजों से लोग आते हैं, अलग अलग स्टेट से आते हैं, अलग अलग कंट्री से भी लोग यहाँ पे आते हैं
जब यहाँ पे मेला लगता है और यहाँ पे आके वो भी दर्शन का आनंद लेते हैं। हम देख सकते हैं